सो गाइज़ वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। तो चलें दोस्तों, शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। तो दोस्तों, आपने सोचा होगा कि पहले पहले भाई ने जब वीडियो स्टार्ट की तो ये कचरा वगैरह सारा क्यों दिखाया। तो दोस्तों ये इसलिए मैंने दिखाया। तो दोस्तों ये थोड़ा सा हमारा सेटअप तो लुक मैं आपको एक बार दोबारा दिखा देता हूँ यार। तो हमारे सेटअप की लुक थोड़ी सी इस चीज़ की वजह से ख़राब लग रही है। तो मेरी कोशिश यही है कि इसे जल्द अज जल्द इस कचरे को सारा हम साफ़ कर लें। तो दोस्तों इंशाल्लाह ये एक दो दिन तक हम ये सारा उठवा लेंगे कचरा, इंशाल्लाह ये क्लियर कर लेंगे। तो दोस्तों इंशाल्लाह इस जगह पर हम एक न्यू केज बनाएंगे अपने बर्ड्स के लिए, ताकि हमारे कोई और न्यू बर्ड जैसे आते हैं या कोई और बर्ड्स वगैरह जैसा आ जाता है तो हम उसे वहाँ शिफ्ट कर देंगे। वैसे दोस्तों हमारा नीचे एक केज भी पड़ा हुआ है छोटा, जो मैंने कल के एक वीडियो में आपको मैंने दिखाया था। तो वो भी दोस्तों इंशाल्लाह उसको भी कोशिश करते हैं कि यहाँ ऊपर सेटअप पर लें, यहाँ कहीं उसे सेट करके रख देंगे, इस साइड पे करेंगे। या अगर ये चीज़ें उठा ली, ये जगह क्लियर होगी तो यहाँ पर उसको इंशाल्लाह सेट कर देंगे, ताकि हमारे कोई और बर्ड इंशाल्लाह जब मौसम सही हो रहा है न्यू बर्ड लेंगे सेटअप के लिए, ताकि हम उन्हें भी आसानी से जगह मिल जाए रहने की। क्योंकि ये तो आपके सामने है दोस्तों, ये न्यू आने वाले मेहमान को बिल्कुल भी नहीं रहने देते। ये तो उन्हें मारना शुरू कर देते हैं, पता नहीं इन्हें क्या इशू है। ये देखें अभी भी आपके सामने वीडियो में ये लड़ रहे हैं। इनको मैंने इतना समझाया कि यार जब मैं वीडियो बनाऊं आपने बिल्कुल भी नहीं लड़ना ये, लेकिन दोस्तों ये मेरी बात भी नहीं मानते। आप मुझे कोई ये ऐसी चीज़ बताएं, मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएं कि मैं इन्हें समझाऊं, ताकि ये लड़ाई ना करें। खैर दोस्तों ये हंसी मजाक हो गई है। तो चलें दोस्तों हम ये देखें ये अभी मेरे साथ भी लड़ने के लिए बेताब हैं कि आप हमें खोलें कैसे हम लड़ते हैं, लेकिन खैर ऐसे नहीं करते। तो चलें दोस्तों हम इनको केज से बाहर निकालते हैं। मैं इनको केज से बाहर निकालूँ फिर मैं आपसे मिलता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों हमारे बर्ड्स बाहर आ चुके हैं। तो कुछ आ गए हैं तो कुछ अभी आ रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों ये गर्मी तो शिद्दत की है हमारे इलाके में। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों ये काफ़ी बेहतर हैं, गर्मी सारा दिन गर्मी में रहते तो हैं। तो खैर दोस्तों दुआ करें कि ये इसी तरह रह जाएं। तो दोस्तों मैंने आपके साथ जैसे शेयर किया कि आज की हमारी वीडियो ये आपके लिए इंशाल्लाह इंफॉर्मेटिव होने वाली है। तो वीडियो को आखिर तक लाजमी आपने देखना है और हमारे चैनल को यार सब्सक्राइब कर दें प्लीज़, क्योंकि वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा मेहनत का काम है। मैंने आपसे पहले भी आपको मैंने बताया था। तो ज़ाहिर बात है टाइम निकालना पड़ता है वीडियो बनाने के लिए। तो खैर चलें दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि हमारी वीडियो आज किस टॉपिक पर है। दोस्तों मैं आपको बताऊँगा कि ये जो आप चीक्स वगैरह अगर कहीं से लेते हैं या अगर आपके घर में हैं तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये मेल हैं या फीमेल हैं। अब दोस्तों अगर हमारे सामने ये सामने वाला बर्ड्स ठहरा है तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये मेल है या फीमेल है। तो इंशाल्लाह ये भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो एक बर्ड्स मैं उठा लेता हूँ, उठा के फिर मैं आपके साथ मैं शेयर करता हूँ वीडियो। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक बर्ड्स उठा लिया है। तो यार ये देखें, एक मिनट मैं आपको गौर से दिखा देता हूँ। दोस्तों आपने ये चीज़ देखनी है, जो आपका मेल होगा ना तो दोस्तों उसकी ये चेहरे पर आपको देखेगा, एक तो इसकी जो नोक होगी ये थोड़ी सी मोटी होगी। तो बाकी दोस्तों इसका अपना ये जो मोर है ऊपर से ये भी थोड़ी सी मोटी होगी। तो इसकी खैर नलियाँ भी देखेंगे, पाँव वगैरह ये भी आपको पता चल जाएगा। अगर भारी होंगी तो ये कंफर्म दोस्तों मेल है। और ये इसका ये भी देखेंगे, ये दूम वाली साइड जो होगी ना ये नीचे की तरफ होगी। जो फीमेल होती है दोस्तों उसकी और भी निशानियाँ वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। खैर ये आपको मेल अगर जो भी आप मेल देखें या लें तो ये चीज़ें उसमें मौजूद होंगी इंशाल्लाह। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ कि फ़ीमेल की क्या निशानियाँ हैं। तो दोस्तों ये मैंने एक बर्ड उठा लिया है। ये दोस्तों हमारी ये फ़ीमेल है। तो खैर मैं आपको बता देता हूँ कि फ़ीमेल को चेक करने का कैसे तरीका है कि कैसे पता चलेगा कि ये फ़ीमेल है। तो यार पहले मैं एक आपको ये चीज़ बता दूँ, ये हमारी जो मैंने आपको पहले बताया था कि ये हमारा बर्ड्स एक बीमार है तो ये यही था। तो अल्हम्दुलिल्लाह यार ये काफ़ी सारा बेहतर है और जो हमारे सेटअप से भागा था वो भी यही बर्ड्स था। तो खैर दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि फ़ीमेल का चेक करने का तरीका कैसे है। तो दोस्तों आप उसे ऐसे बिठा देंगे, उसको ऐसे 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 करेंगे तो देखिएगा। तो ये अब
इस तरह करेंगे ना तो ये अपने जो ये पल्ले वगैरह हैं ये थोड़े से ऐसे फड़फड़ाएंगे तो आप समझ जाएगा ये फीमेल है। तो खैर दोस्तों, ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह कल एक नए टॉपिक के साथ, कल एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।